अल्लाह ताला की रहमत, करम और फजल के साथ आज का करते हैं व्लॉग शुरू। तो उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे, मैं भी खैरियत से हूँ। तो आज काफ़ी दिनों के बाद, बहुत गर्मी के बाद मौसम काफ़ी अच्छा है, बारिश हो रही है, वेदर अच्छा है। जाना तो कहीं नहीं था, वेदर की वजह से बाहर आए हैं वेदर एंजॉय करने के लिए। चलें देखते हैं। तो ये चेक करें आप, कितना मज़े का वेदर बना हुआ है। तो उम्मीद करता हूँ आप सब एंजॉय कर रहे होंगे ये रेनी डे, रेनी ड्राइव। काफ़ी गर्मी के बाद जब इस तरह का मौसम बनता है तो बहुत मज़ा आता है। तो इस टाइम मौसम काफ़ी क्लियर हो गया है, धूप निकल गई है, शाम के 8 बज गए हैं यहाँ पे। तो इसी के साथ आज का व्लॉग करते हैं एंड। उम्मीद करता हूँ आपको ये व्लॉग पसंद आया होगा। दुआओं में याद रखना, मिलते हैं एक नेक्स्ट व्लॉग में। अल्लाह हाफिज़।